अस्सलामु अलैकुम। मैं हकीम अहमद कमाल दवाखाना हकीम अजमल ख़ान की तरफ से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का जो मेरा मौजू है वो आज मौसम चल पड़ा है और सर्दी का आने वाला मौसम है और सर्दी शुरू होने वाली है, तो क्यों ना आपको ऐसी चीज़ बताई जाए जिसमें आपके बार बार नज़लों का छींकों का आना, आपका पानी की तरह नाक का बहना और ये दायमी नज़ला और मुसलसल नज़ला और ज़ुकाम और गले की ख़राबियाँ। गले की ख़राबी तो होती पहले नहीं है, लेकिन जब ये कीड़ा गले में गिरता है तो इसमें सोजिश पैदा कर देता है गले में। निज़ाम तनफ़ुस जहाँ पर होता है इसमें सब ये कीड़ा गिर के उसको सोजिश में पैदा कर देता है और फिर ये खांसी, नज़ला, फिर और बीमारियाँ उसके अंदर हज़म हो जाती हैं। तो उसकी रोकथाम के लिए हिफ्ज़ मा तक़द्दम भी और इन बिटवीन बीमारी के दौरान भी ये जो मैं आज आपको एक जुशंदा बताने जा रहा हूँ, इसका अगर आप इस्तेमाल करते हैं और उसको जब भी आपको ऐसा मौसम होगा जब आपको नज़ला, ज़ुकाम, छींकें शुरू होती हैं, आप इसका इस्तेमाल करें तो आप हैरान हो जाएंगे कि आपका ये मामला रुक जाएगा और आप भरपूर तरीके से जिस्म में ऐसी क़ुव्वत पैदा हो जाएगी जो इस बीमारी को रोकेगी। आपके सामने बैठने वाला आदमी आपके सामने छींकेगा और आपको इंशाअल्लाह ताला कोई असर नहीं होगा। तो इसलिए मैं आज आपके लिए ये नुस्खा लेकर आया हूँ उन हज़ार के लिए, उन मामलात मेरे नाज़रीन के लिए जो गाय बगैर एस्थमेटिक हैं, उनको ज़रा सी किसी बात पे अटैक आ जाता है और उनका खांसी शुरू हो जाती है, नज़ला शुरू होता है, छींकें शुरू होती हैं, उनके लिए भी इंतहाई मुजर्रब है। ये आपके बलगम को, पैदाइश को रोकता है और जो आपके अंदर छींकें, एलर्जी टाइप की ऐसी छींकें जो आपको किसी वजह से भी पैदा हों, नज़ला, ज़ुकाम और खांसी, ये इंतहाई मुजर्रब है इन तीनों सब चीज़ों के अंदर और ये आपको सेहत की तरफ लेके जाता है। और वैसे मतकदम भी आप कभी कभी पी सकते हैं और वैसे भी ले सकते हैं। वो बार बार किसी वजह से इस लपेट में आ जाते हैं, वो भी अपनी बीमारी को रोकने के लिए इसके साथ इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और मज़ीद अगर कोई आपको प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए हम मशवरे के लिए आपको हाजिर हैं। इसके साथ क्या देना है, इसके साथ क्या कम्बिनेशन करना है, वो भी हम आपको बता देंगे। बज़ाते खुद ये केला बहुत मुजर्रब है। अगर मज़ीद कोई ऐसी बीमारियाँ जो आपको लोगों को होती हैं तो उसके लिए हमारे तबीब बैठे हैं, आप कॉल करके मशवरा कर सकते हैं। और तीसरी बात यह है कि अगर आप चाहें तो आपको घर बैठे ये भी अवेलेबल है, ये नीचे नंबर चल रहे हैं, आप उन्हें देख के कॉल कीजिए। ऑनलाइन दादारे का सिस्टम है, वो आपके घर बैठे आपको ये भेज देंगे। ठीक है, तो खुश रहें, अल्लाह ताला आप पे अपनी रहमतों की बारिश करें। खुदा हाफिज़।